तो हमने कही जब आज ये डॉक्टर साहब के आए थे तब मोइस्चराइजर चल ठीक है यार, डालने पानी हमारा हम तो डाल देंगे पूरा पानी डालिए और 5-5 ml सुबह शाम को बहुत जरूर पिलाना है तो सब एक आध और ले जाना। उल्टी की हुई तो वो भी पिला नहीं उल्टी नहीं नहीं पिलाती रहना, ये दवाई नुकसान नहीं करती। उल्टी नहीं है। अच्छा